गौतम बुद्ध और उनका शिष्य आज के ज़माने में जब दिन प्रतिदिन प्राकृतिक संसाधन कम होते जा रहे हैं तब हमें कैसे उसका सही से इस्तेमाल करना है ये कहानी गौतम बुद्ध और उनका शिष्य उसके बारे में है एक दिन गौतम बुद्ध से उनके शिष्य ने कहा कि मेरा आपसे एक निवेदन है गौतम बुद्ध ने कहा कि बताओ तुम्हारा निवेदन क्या है शिष्य ने कहा मेरे वस्त्र पुराने हो गए हैं अब वो पहनने लायक भी नहीं रहे क्या आप मुझे नए वस्त्र देने का कष्ट कर सकते हैं गौतम बुद्ध ने अपने शिष्य के वस्त्र देखे सच में वे बहुत पुराने हो गए थे इसलिए गौतम बुद्ध ने एक अन्य शिष्य को उपदेश दिया कि तुम इन्हें नए वस्त्र दिलवा दो कुछ दिन बाद जब गौतम बुद्ध उस शिष्य से मिले तब उन्होंने उनसे पूछा कि क्या तुम्हें अब अपने नए वस्त्रों से आराम मिल रहा है तुम्हें और कुछ तो नहीं चाहिए ना? तभी उस शिष्य ने कहा धन्यवाद प्रभु मुझे अब इन वस्त्रों में बिल्कुल आराम मिल रहा है मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए गौतम बुद्ध ने शिष्य से पूछा कि अब जब तुम्हारे पास नए वस्त्र हैं तो तुमने अपने पुराने वस्त्रों का क्या किया शिष्य ने कहा प्रभु अब मैं उसे ओढ़ने के लिए प्रयोग में ले रहा हूँ बुद्ध ने कहा तो तुमने अपने पुराने ओढ़ने के लिए जो ओढ़नी रखी थी उसका क्या किया शिष्य ने कहा कि मैंने उसे खिड़की पर पर्दे की जगह लगा दिया है गौतम बुद्ध ने फिर से प्रश्न पूछा तो फिर तुमने पुराने पर्दे का क्या किया तुमने उसे फेंक दिया शिष्य ने कहा जी नहीं मैंने पुराने पर्दे अभी तक नहीं फेंके हैं मैंने तो उसके चार टुकड़े किए और उनका उपयोग मैं रसोई में गर्म पतीलों को आग से उतारने के लिए कर रहा हूँ बुध ने पूछा तो फिर तुमने अपने रसोई के पुराने कपड़ों का क्या किया शिष्य ने कहा अब मैं उन्हें पोछा लगाने के लिए उपयोग में लेने वाला हूँ गौतम बुद्ध ने कहा तो फिर तुम्हारे पुराने पोछे का क्या हुआ तब शिष्य ने कहा कि प्रभु मेरा पुराना पोछा अब उतना खराब हो गया था कि उसका कुछ हो नहीं सकता था इसलिए मैंने उस पुराने पोछे का एक एक धागा अलग कर दिया और उसमें से दिए की बातियां तैयार कर ली और उन्हीं बातियों में से एक कल रात आपके कक्ष में प्रकाशित की थी गौतम बुद्ध अपने शिष्य से संतुष्ट थे वो ये जानकर बहुत खुश थे कि उनका शिष्य चीज़ों को बर्बाद नहीं करता है और उसमें ये भी समझ है कि चीज़ों का किस तरह से प्रयोग किया जा सकता है आज के ज़माने में जब प्राकृतिक संसाधन दिन प्रतिदिन कम होते जा रहे हैं तब ऐसे समय में हमें यही कोशिश करनी चाहिए कि हम कैसे चीज़ों को बर्बाद होते हुए रोक सकते हैं और उनका सही से इस्तेमाल कर सकते हैं हम सब मिलकर अपने छोटे छोटे प्रयत्नों से और चीज़ों को बर्बाद न करके इस धरती को बचा सकते हैं अगर आपको हमारी कहानी गौतम बुद्ध और उनका शिष्य अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए कि कैसी लगी हमारी ये कहानी जल्द मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए धन्यवाद